मुंबई में सुबह से ही तेज हवाओं के साथ बारिश हो रही है। बारिश के चलते मुंबई के कई इलाकों में जलभराव हो गया है। हालांकि प्रशासन ने किसी भी अप्रिय घटना को रोकने के लिए सावधानियां बरती हुई है। वहीं किसी भी घटना को रोकने के लिए जुहू बीच पर पुलिस कर्मियों को तैनात किया गया है। अरब सागर में ऊंची लहरें उठ रही हैं। सुबह 11:24 बजे के लिए हाई टाइड का अलर्ट जारी किया गया है। उस समय लहरों की ऊंचाई 4.75 मीटर तक पहुँचने की उम्मीद है।